तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका हैकमैन टेक यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वाली वीडियो में हम बिल्ड करने जा रहे हैं 25K के अंदर एक पीसी और 2024 मॉडल का हम एक प्रोसेसर यूज करेंगे। देखेंगे किस तरह गेमिंग और वीडियो एडिटिंग परफॉर्मेंस हमें इसमें मिल पाएगी और कौन से गेम और किस तरह के FPS पर हम इसमें प्ले कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखते हैं कौन से कंपोनेंट हम यूज करेंगे और किस तरह की प्राइस रेंज में हमें देखने को मिलेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए गाइस, Amazon पर हम आ चुके हैं और देखते हैं कौन से कंपोनेंट हमने सिलेक्ट करके रख रखे हैं और किस तरह की प्राइस रेंज में हम उन्हें बाय कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं अपने प्रोसेसर से। अगर प्रोसेसर की हम बात करें तो हम यूज कर रहे हैं AMD की तरफ से आने वाला Ryzen 5 5600 GT प्रोसेसर, जो कि 2024 एक मॉडल देखने को मिलता है। 21 का मॉडल 2021 आपको देखने को मिलता है, लेकिन प्राइस में थोड़ा बहुत ही डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। इसकी परफॉर्मेंस आपको अच्छी देखने को मिलेगी। इसमें Radeon 7 ग्राफिक्स 6 कोर का प्रोसेसर है और 12 थ्रेड पर ये वर्क करता है। 16 MB की कैश और 3.6 GHz से लेकर 4.6 GHz तक ये वर्क करेगा। DDR4 टाइप आपकी रैम सपोर्ट करेगा 3200 MHz की और AM4 आपको सॉकेट देखने को मिलता है। 11400 में डायरेक्ट Amazon से बाय कर सकते हैं। अच्छी परफॉर्मेंस आपको मिल पाएगी। लास्ट में परफॉर्मेंस भी दिखाऊंगा किस तरह की मिल पाएगी हमें। इसी के साथ बढ़ते हैं हम अपने अगले कंपोनेंट की तरफ, जो कि हमें देखने को मिलता है एक मदरबोर्ड। अगर मदरबोर्ड की बात करें तो हम यूज करें Gigabyte की तरफ से आने वाला B450M मदरबोर्ड, जो कि वाईफाई इनबिल्ट जिसमें कि आपको देखने को मिलेगा। माइक्रो ATX AM4 DDR4 टाइप है। 7400 में डायरेक्ट आपको Amazon पर देखने को मिल जाएगा। इस तरह का हमारा मदरबोर्ड है, जिसमें कि 4 रैम स्लॉट आपको देखने को मिलेंगे। DDR4 टाइप एक ग्राफिक्स कार्ड के लिए और NVMe का स्लॉट भी हमें देखने को मिल जाएगा। इस तरह का गेमिंग मदरबोर्ड है, हमारे प्रोसेसर के साथ कंपेटेबल और सभी कंपोनेंट भी हमारे सपोर्ट करेगा। ये पोर्ट सबको देखने को मिलते हैं। USB 2.0, USB 4.0, एंटीना, सभी पोर्ट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके साथ बढ़ते हैं हम अपने अगले कंपोनेंट की तरफ, जो कि हमें देखने को मिलती है हमारी स्टोरेज यूनिट। तो हम यूज कर रहे हैं क्रूशियल की तरफ से आने वाली 500 GB की एक NVMe। आप चाहें तो SATA SSD भी यूज कर सकते हैं, लेकिन उसमें आपको स्पीड थोड़ी कम देखने को मिलेगी, लेकिन प्राइस भी आपको कम मिलेगा। 3000 में डायरेक्ट Amazon से बाय कर सकते हैं, तो इसे भी आप यूज कर सकते हैं। इसी के साथ बढ़ते हैं हम अपने अगले कंपोनेंट की तरफ, जो कि हमें देखने को मिलती है पावर सप्लाई। पावर सप्लाई की अगर हम बात करें तो हम यूज करें एडस्पोर्ट की तरफ से आने वाली 450 वोट की एक पावर सप्लाई, जो कि 1600 रुपए में आपको डायरेक्ट Amazon से देखने को मिल जाएगी। आप इसे बाय कर सकते हैं। एडस्पोर्ट्स की तरफ से आती है, अच्छी परफॉर्मेंस आपको मिल पाएगी। 120 mm का एक फैन देखने को मिल जाएगा और सभी केबल्स भी आपको इसके साथ देखने को मिल जाती है। इसी के साथ बात करें तो अच्छी परफॉर्मेंस आपको मिल पाएगी, आपके पीसी के साथ भी कंपैटिबल होगा। फ्यूचर में अपग्रेड करना चाहे तो वो भी आपके लिए सपोर्ट कर पाएगी। तो इसी के साथ बढ़ते हैं हम अपने अगले कंपोनेंट की तरफ, जो कि हमें देखने को मिलती है रैम। अगर रैम की बात करें तो हम यूज कर रहे हैं XPG की तरफ से आने वाली ADATA Gamix रैम, जो कि 8 GB की DDR4 टाइप रैम है। एक स्टिक आपको देखने को मिलती है 3200 MHz की। आप दो भी चाहें तो यूज कर सकते हैं, लेकिन बजट आपका बढ़ जाएगा। 1700 रुपए में डायरेक्ट Amazon से बाय कर सकते हैं। सिंपल रैम है, RGB भी आप बाय कर सकते हैं, वो भी अच्छी परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड कर देगी। तो इसी के साथ बढ़ते हैं हम अपने अगले कंपोनेंट की तरफ, जो कि हमें देखने को मिलता है कैबिनेट। कैबिनेट की बात करें तो हम यूज करें एंड वैल्यू की तरफ से आने वाला एक टेम्पर्ड ग्लास का कैबिनेट। इसको देखें तो पैनोरामा टाइप आपको देखने को मिलता है। आगे की तरफ ग्लास है, पीछे की तरफ ग्लास है और ऊपर अपना रेडिएटर माउंट कर सकते हैं। पीछे एग्जॉस्ट के लिए फैन। बिल्कुल मिनिमलिस्ट है, बिल्कुल प्लेन आपको लुक देखने को मिल रहा है। इसे बाय कर सकते हैं। ऊपर से इनटेक और पीछे से एग्जॉस्ट भी आप करवा सकते हैं। पोर्ट्स की बात करें तो 2 USB 2.0, एक USB टाइप C, पावर बटन और LED बटन आपको देखने को मिल जाते हैं। इस तरह से आप प्लेसमेंट्स कर सकते हैं। तो इन कंपोनेंट्स के साथ हमारा पीसी बिल्ड हो जाता है कुछ 27400 में। आप चाहें तो इन प्राइस को ड्रॉप करके 25K तक ला सकते हैं बिल्कुल आसानी से, क्योंकि हमने NVMe 3000 की बाय की है, तो आप SATA वाली भी बाय कर सकते हैं। तो इन सब कंपोनेंट्स को यूज़ करके हमारा पीसी बिल्ड होता है। और इसकी परफॉर्मेंस की बात करें तो ये आप देख सकते हैं किस तरह की गेमिंग परफॉर्मेंस आपको मिल पा रही है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी
तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह की अमेजिंग वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।